नमस्कार दोस्तों, फिर से इस वीडियो में आज चलाए हैं ये मच्छी और ये दाल है वो चावल। तो बनाना मैं नहीं दिखा पाया, तो हमारे वीडियो को देख रहे तो वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो शुरू करते हैं।
हमारा वीडियो देख रहे हो तो वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलूंगा अगले वीडियो में।